हमारे बहुत सारे किसान भाइयों ने हमें मैसेज किया। उन्होंने कहा 275 475 में हमें बताइए, तो हम आपके लिए लेके आए ये 275 475 MS एक्स प्लस। ये आप कंडीशन देख सकते हैं, 2024 मॉडल है। अगर मैं आपको मार कर दिखाता हूँ इसका 2024 मॉडल। टायरों की बात करें तो 95% से ज़्यादा टायर के अंदर, और आप पीछे से भी देख सकते हैं इसको साइड कंडीशन में 300 घंटे चला हुआ है ये। इसके अंदर टायरों की बात करें तो गुडियर के टायर्स है।